हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं एक सॉन्ग वीडियो पे रिएक्ट करने वाली हूँ, वो है वन एंड ओनली गुलजार चन्नीवाला। मैंने इनके जितने भी सॉन्ग्स पे रिएक्ट किया वो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। और रिसेंटली इनका ये सॉन्ग आया है तो मैंने सोचा फटाफट इस पर रिएक्शन किया जाए। और इनके सॉन्ग का टाइटल है ठंडी ठंडी, तो ठंडी ठंडी से रिलेटेड कुछ भी हो सकता है, मतलब ठंडी ठंडी क्योंकि समर का सीज़न चल रहा है। अगर सर्दियाँ होती तो मैं बोलती चलो उन्होंने विंटर पे सॉन्ग बनाया होगा कोई, तो सॉन्ग देख के पता करते हैं कि सॉन्ग में उन्होंने क्या बोला है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम करते हैं रिएक्शन, सो लेट्स गेट स्टार्ट। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे जितने वीडियो आपको मिलते रहें बिना किसी रुकावट के, क्योंकि बेल आइकन का बटन भी आपको दबाना है तभी ना मिलेंगे। सो करते हैं रिएक्शन, सो लेट्स गेट स्टार्ट। पहाड़ों का सीन है इस बार वीडियो में, क्योंकि मैं भी उत्तराखंड से हूँ। उत्तराखंड की पहाड़ी सच में उत्तराखंड शब्द में एक्सप्लेन करने के लिए। ये छोरी से ये ज्यादा नहीं भूल रही, बहुत प्यारा सॉन्ग है। तो गाइस सॉन्ग बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, क्योंकि मैं खुद उत्तराखंड से हूँ तो मैं फील कर सकती हूँ कि अगर कोई उत्तराखंड जाएगा तो उसको वो जगह बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, बहुत ही ज़्यादा मतलब उसका दोबारा जाने का मन करेगा। उत्तराखंड की ही बात नहीं है, अगर हम जैसे जो भी पहाड़ी इलाका ऐसा होता है कि अगर इंसान जाता है तो उसको
पर्सनली नेचर से लव हो जाता है। उन्होंने ये सॉन्ग भोलेनाथ जी पे बनाया है, तो मैं भी भोलेनाथ जी की बहुत ज़्यादा भक्ति नहीं बोल सकती, मतलब मेरे फेवरेट गॉड भोलेनाथ जी हैं। तो जो जो मेरा वीडियो देखेंगे प्लीज़ लाइक कर देना इसी बात पे। ऐसे अगर हम दिल से भोलेनाथ की प्रार्थना करते तो भगवान ज़रूर हमें यानी प्रोटेक्ट करते हैं। तो मैं वीडियो के बारे में और कुछ नहीं करेंगे, प्लीज़ आप भी एक बार उत्तराखंड ज़रूर जाएँ या तो कोई भी पहाड़ी इलाके में जाएँ, आपको पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं वीडियो के बारे में बस इतना ही बोलना चाहूँगी। अगर आपको मेरा रिएक्शन अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन गुड बाय।